चिड़िया का हौसला। एक पेड़ पर एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। हर दिन वह उड़ने की कोशिश करती, पर बार बार गिर जाती। बाकी पक्षी हंसते और कहते, तू कभी उड़ नहीं पाएगी। लेकिन चिड़िया हर बार अपने पंख झाड़ती और फिर कोशिश करती। एक दिन तेज हवा चली। चिड़िया ने आंखें बंद कीं और पूरे जोर से पंख फैलाए। इस बार वह उड़ गई। नीचे वहीं पक्षी अब ताली बजा रहे थे। चिड़िया ने मुस्कुराते हुए कहा, उड़ना तब तक नामुमकिन लगता है जब तक तुम कोशिश करना बंद नहीं करते।